मिक्स टीम इवेंट में पहली बार पार्टिसिपेट कर रहे थे और गोल्ड मेडल मिला है। कैसा अनुभव रहा इस इवेंट में? मुझे तो बहुत खुश हूँ कि पहली बार मैंने मिक्स इवेंट जो अभी उन्होंने लागू किया है और उन्होंने जो रूल बना है उस इवेंट में आज पहली बार मैंने गोल्ड मेडल भी जीता हूँ और पहली बार ये वो भी कर रहा है। मैं बहुत ही खुश हूँ और हम और जानने बहुत ही आज जानने का इच्छा भी जो पहला रूल काफ़ी नॉलेज भी बढ़ गया और एक्सपीरियंस भी हो गया। आप अपने रेगुलर जो आपका शूटिंग स्टाइल है उससे आज अलग हटकर खेल रहे थे। जापान के साथ कंपटीशन था, किस लेवल का माइंडसेट था, कितना प्रेशर आपके सामने? मुझे प्रेशर तो इतना खास था ही नहीं और जितना आज मेरा क्वालिफिकेशन में थोड़ा प्रेशर था मुझे तो, लेकिन इसके बाद यहाँ प्रेशर इतना था ही नहीं। और कल आपका अपना इवेंट है, उसके लिए किस तरह की तैयारी है? तैयारी अच्छा चल रहा है और कल और अच्छा होगा। आज जितना प्रेशर था थोड़ा बहुत रिलीज हो गया और मुझे लगता है कि कल अच्छा होगा और देखते हैं कल आने वाला किसी ने देखा तो नहीं, लेकिन मैं अच्छा करने की कोशिश करूँगा, बस यही है। थैंक यू। अच्छा, थैंक यू।